सो दिस इज़ द पार्ट 2। सो लेट्स अब हमें जो मैंने बताया था कि पहले आपको लोशन यूज़ करना है, फिर जो जहाँ बताए थे वो यूज़ करने के बाद आपको फिर वो बहुत ज़्यादा स्टिकी हो जाएगा, बहुत से हद से ज़्यादा स्टिकी हो जाएगा। इसलिए उसको जो है ना हार्ड बनाने के लिए थोड़ा सा देखो, स्लाइम होता है स्टिकी है, बट ऐसा नहीं होता कि हाथों पे चिपके। तो वो पूरा ऐसे हो रहा था क्योंकि उसमें पानी बहुत ऐड हो गया था। झाग मैंने कम करे थे बट पानी जो है ना बहुत ज़्यादा हो गया था, इसलिए मैंने क्या यूज़ करी हूँ, पाउडर तो वैसे भी यूज़ करना था, कम रहता ये, मतलब ज़्यादा स्टिकी नहीं रहता जब भी हमें पाउडर यूज़ करना था, क्योंकि ये तो रेसिपी में आना ही है। ये यूज़ करना है हमें कोई सी भी कंपनी का, मैंने तो करा है नॉन कूल का। तो गाइस मैं बता दूं कि मतलब क्या हुआ था कि जब मैंने वीडियो एंड करी तो फिर मेरा स्लाइम पूरा ऐसा होने लगा कि मतलब जो उसका कलर था वो पूरा निकलने लगा। ऐसा लग रहा था कि स्लाइम बचा ही नहीं है, जो भी मेरा क्ले था वो जो उसका लिक्विड पेस्ट था वो पूरा निकल रहा था और भाई बच ही नहीं रहा था। मुझे इतना ज़्यादा डर लग रहा था कि मेरी क्ले वेस्ट ना हो जाए, इतना पानी यूज़ कर लिया। फिर मुझे याद आ रहा है हाँ पाउडर भी तो यूज़ करना है, तो फिर मैं जल्दी से गई पाउडर की तरफ और पाउडर लिया और पाउडर को यूज़ करा। मैं बता दूँ पाउडर कैसे यूज़ करना है। पाउडर यूज़ करने के बाद आप देख सकते हो मेरे हाथ में बहुत ज़्यादा चिपक रहा है, ये कितना ज़्यादा चिपक रहा है। तो हमें क्या करना है कि ये हमें ईज़िली, पहले तो आप अच्छे से ये हाथों से निकल जाएगा, इतनी भी मुश्किल नहीं होगी इसको हटाने में। बट सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है, हटाने में तो कोई मुश्किल नहीं होगी, बट जब आपको हटाने में कोई मुश्किल नहीं होगी, बट आपको क्या करना है कि आपको उसको अच्छे से पाउडर उसके नीचे और ऊपर दोनों जगह यूज़ करना है, जितनी जब तक वो ऐसा ना बन जाए जितना आपके हाथ में नहीं चिपकने लगे। तो देखो मेरे बार बार चिपका जा रहा था ये हाथ में, तो मैं बार बार इसके नीचे ऊपर पाउडर यूज़ करी जा रही थी। फिर इसको और हार्ड बनाने के लिए इसकी रेसिपी थी कि हमें थोड़ा सा फेविकॉल ऐड करना है इसके अंदर। तो मैंने थोड़ा सा फेविकॉल ऐड करा, बस 2 ड्रॉप्स मैंने इसके अंदर फेविकॉल ऐड करा, 2 ड्रॉप्स फेविकॉल की ऐड करी। वो ऐड करने के बाद फिर से पाउडर यूज़ करा, क्योंकि पाउडर तो पाउडर ही है, क्योंकि वही हार्ड बनाएगा, वही नॉन स्टिकी रखेगा हमारा जितना भी स्लाइम है। उसके बाद जब आप ग्लू फेविकॉल यूज़ करो ना, उसके बाद इसको स्पून से करना, जो हमने पहले ले रखा था उससे करना है, क्योंकि हाथ से करोगे तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे हाथ। इसलिए हाथ के लिए सेफ्टी या तो आप ग्लव्स पहन के कर सकते हो या तो आप स्पून से कर सकते हो। एंड यहाँ पे मेरा स्लाइम रेडी हो चुका है, बस थोड़ा सा स्ट्रेचेबल नहीं है, वो मैं कल परसों में कर लूँगी अच्छे से स्ट्रेचेबल। और इसको एक बॉक्स के अंदर सेफली रख लेना कि ये अच्छे से ड्राई ना, और इसके अंदर पाउडर नीचे ऊपर दोनों जगह जैसे मैंने अभी करा है ऐसे यूज़ कर लेना है आराम से, और फिर ये पूरा रेडी हो जाएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।